पंजाब के सिंगर्स ने कुछ ऐसा किया कि लोगों को भी मजा आए, और जो वहाँ बाढ़ आ रखी है उनके लिए भी कुछ अमाउंट वो दान के अंदर ले सके लोगों से। तो उन्होंने क्या किया, जहाँ भी पंजाब में, चंडीगढ़ में, जहाँ बड़े बड़े मॉल हैं, वहाँ अपने गिटार लेके चले, और कहीं किसी भी रैंडम को, किसी को भी पूछा रैंडम लोगों को कि भाई आपको कौन सा गाना पसंद है। तो किसी ने बोल दिया भाई मेरे को ये गाना पसंद है, वो पसंद है, किसी को हनी सिंह का ब्लू आइज पसंद है। तो उन्होंने ब्लू आइज गाना गा दिया, और फिर कहा अब आप पंजाब, जो बाढ़ से पीड़ित है उनके लिए आप डोनेशन दीजिए। तो सबने डोनेशन दिया, किसी ने भी मना नहीं किया। उन्होंने एक पर्पज निकाला कि हमें आपको आपका फेवरेट सॉन्ग गाएंगे और फिर आप डोनेशन दीजिए। उन्होंने भी एक डोनेशन लेने का भी पंजाबियों ने यूनिक तरीका निकाला, वो भी सिंगिंग में, क्योंकि वहाँ हर जना को गाना पसंद है, गाना बनाना भी पसंद है, गाना गाना भी पसंद है, गाना सुनना भी पसंद है। तो